हेलो फ्रेंड, दिस अपन एंड यू आर वाचिंग रॉयल फील्ड मोटो ब्लॉगिंग। और आज मैं कंपेयर करने जा रहा हूँ रॉयल फील्ड के दो मोस्ट लाइक्ड वेपन, मतलब कि लॉन्ग बोटल पंजाब और शॉर्ट बोटल पंजाब। जो शॉर्ट बोटल है इंदोरी, दोनों सेंसर को कंपेयर करने जा रहा हूँ। और मैं इसमें आपको बताऊंगा कि पटाखा टेस्ट दोनों में कैसा है, किसका साउंड ज़्यादा बेटर है, पब्लिक को कैसा सुनाई देता है आपके बाइक का साउंड, और आप जब खुद चलाते हो तो आपको कैसा सुनाई देगा अपने दोनों साइलेंसर्स का साउंड। तो इस वीडियो में पूरा ये कंप्लीट पूरा इधर डिटेल में बताऊँगा कौन सा लीगल है, कौन सा इनलीगल है। दोनों चीज़ कंपेयर होने वाली है आज। और एक बंदे ने कहा था कि भाई यार स्लोमो बना देना, तो स्लोमो भी इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो चलिए, जो लोग चैनल पर नए हैं वो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दो और वीडियो पसंद आए तो लाइक जो करें। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे कि आपको दोनों टेस्ट में कौन जीता है वो पता चल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मेरी बाइक जो लोग देख रहे हैं ये है मेरी स्टैंडर्ड, इसमें लगा है लॉन्ग बोटल। और ये जो है आप सामने देख रहे हैं ये है मेरे दोस्त की रॉयल एनफील्ड क्लासिक 50, जिसमें लगा है शॉर्ट बोटल इंदोरी है। लेकिन ये के इंदोरी नहीं है। के इंदोरी में बेसिकली होता क्या है कि वो पुराने रॉयल एनफील्ड के लिए जो सिंगल स्पार्क आती थी उनके हिसाब से बनाए जाते हैं के इंदोरी, जिसमें आपको पट पट की आवाज़ आती है। लेकिन इसमें जो आती है प्रॉपर्ली डग की आवाज़ आती है, जो डग डग आवाज़ आती है वो प्रॉपर्ली आपको इसमें मिल जाती है। तो मेरे में लगा लॉन्ग बोटल और इस पर लगा शॉर्ट बोटल। तो दोनों साउंड टेस्ट में करने जा रहा हूँ अभी। आप साउंड सुन। शॉर्ट बोटल का साउंड, और अब मैं अपनी लॉन्ग बोटल का साउंड सुना देता हूँ आपको। ये पटाखा टेस्ट। ये लॉन्ग बोटल का पटाखा होने जा रहा है। शॉर्ट बोटल का साउंड, और अब मैं अपनी लॉन्ग बोटल का साउंड सुना देता हूँ आपको।